नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बढ़िया ही होंगे। तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड्स। हार्ट में कितनी साउंड्स होती हैं, किस किस प्रकार की साउंड्स होती हैं और किसके कारण होती हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे आज। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा, कुछ लोग सोचते होंगे कि ये भाई तो हार्ट के बारे में ही पढ़ा रहे हैं 5-6 दिन से। भाई ऐसा नहीं है। हमारा मेन मोटिव है हमारे चैनल पर कि आपको कंप्लीट एजुकेशन मिले, कंप्लीट नॉलेज मिले। इसलिए हमने ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम का अगर कंसेप्ट स्टार्ट किया तो सारा आपको पढ़ा के हम दम लेंगे। ठीक है जी, समझ आ गया आपको? आज लास्ट है इसका, जो भी टॉपिक बच गया है उसके बाद हम लंग्स के बारे में स्टार्ट करेंगे। ठीक है जी, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें अगर वीडियो अच्छी लगे तो बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड्स। हार्ट्स में जो हार्ट होता है उसमें कितनी साउंड्स होती हैं। 4 प्रकार की हार्ट साउंड्स होती हैं, S1, S2, S3 और S4। ठीक है जी, जो हम बोलते हैं धक धक हो रहा है हमारा दिल, वो साइंटिफिकली धक धक नहीं, लब डब की आवाज आती है, लब डब। ठीक है जी, उसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हार्ट साउंड होती क्या है? हार्ट साउंड होती है एक स्पेसिफिक कार्डिक इवेंट होता है। स्पेसिफिक कार्डिक की साउंड्स होती हैं वो जब वैल्व हमारे, कल हमने वैल्व्स के बारे में पढ़ा था ना, वो जब कंट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं, खुलते और बंद होते हैं, तो तब ये साउंड्स आती हैं हार्ट में। और कभी कभी कोऑर्डिनेट एंटने जो हमने पढ़ी थी पिछली वीडियोज में, जो एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो होल्ड करके रखता है पेपिलरी मसल को वैल्व्स के साथ, जब वो खींचना मतलब खिंचाव होता है उनमें, तब भी साउंड्स आती हैं हार्ट में। ठीक है जी, स्टार्ट करते हैं आगे। अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले कि S1 साउंड कौन सी है हार्ट की, वो क्यों होती है, किस प्रकार होती है। ठीक है, आपको बता दिया है। S1 साउंड होती है, S2 साउंड होती है, S3 होती है और S4 होती है। S4 जो साउंड होती है एबनॉर्मल होती है। कभी कभी ये डिजीज, जब अगर कोई डिजीज हो हार्ट में, कभी कभी उसकी वजह से होती है। इसके बारे में हमको पता लगता है उसकी वजह से। ठीक है जी, जो हार्ट साउंड होती है उनकी इंटेंसिटी की वो डिस्क्राइब्ड होते हैं उनकी इंटेंसिटी से, साउंड से, लोकेशन से, पिच से, टाइमिंग टाइमिंग किसकी, कार्डिक साइकिल की टाइमिंग। बढ़ते हैं आगे, पहली पढ़ते हैं हम S1 साउंड। जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो किसकी वजह से होती है, जब हमारा, ये देखिए, जब हमारा मिट्रल वेल्व, ये वाला वेल्व और ट्राइकस्पिड वेल्व क्लोज होता है। ठीक है जी, क्लोजर ऑफ मिट्रल वेल्व एंड ट्राइकस्पिड वेल्व, ये क्लोज क्यों होंगे कि हमारा ब्लड वापिस ब्लैक फ्लो ना कर दे लंग्स के थ्रू, लंग्स में, इसलिए ये बंद होंगे। इसलिए जो यहाँ पे बंद होते हैं ट्राइकस्पिड और मिट्रल वेल्व, तब ये साउंड सामने आती है। ये किसकी वजह से आपको पता लगता है? तो डॉक्टर के पास स्टेथोस्कोप होता है, उसकी वजह से पता लगता है आपको। वो देखा होगा आपने, हमारे दिल में रखते हैं, उसकी वजह से बता देते हैं कि क्या प्रॉब्लम है आप। ठीक है जी, ये 2 टाइप की होती हैं। M1 कहाँ से पढ़ा, मिट्रल वेल्व से, और T1 कहाँ से पढ़ा, ट्राइकस्पिड वेल्व। जो M1 साउंड होती है वो T1 से लाउडर होती है। ठीक है जी, समझ आ गया। और ये कहाँ पर होती है, जहाँ पे हमारा हार्ट स्टर्नम के पास होता है ना, एपेक्स मतलब लास्ट पॉइंट पे ये हार्ट साउंड होती हैं। जो मिडल वेल्व होता है हमारा एपेक्स पे होता है। ठीक है जी, समझ आ गया आपको? ये जब हमारा वेल्व क्लोज होता है, ट्राइकस्पिड और मिडल वेल्व क्लोज होते हैं, तब ये साउंड आती है। इसको बोलते हैं लब, लब की साउंड होती है ये। जो सेकंड साउंड होती है वो डब की होती है। जो फर्स्ट साउंड होती है लब की, वो हार्ड मतलब हायर होती है, पिच में हायर होती है। ठीक है जी, बढ़ते हैं आगे। ये इमेज आपने देख ली, ये ट्राइकस्पिड होती है। तो सेकंड हार्ट साउंड की बात करें हम तो S2, ये कब प्रोड्यूस होती है, जब
एरोटिक वेल्व और हमारा पल्मोनरी वेल्व होता है वो क्लोज करता है ना, क्लोजर ऑफ एरोटिक एंड पल्मोनरी वेल्व, तभी हार्ट साउंड सामने आती है। ये देखिए आप इमेज में, ये पल्मोनरी सेमी ल्यूनर वेल्व, कल आपको बताना भूल गए, सेमी ल्यूनर वेल्व, जो पल्मोनरी वेल्व होता है सेमी ल्यूनर मतलब आधा चांद होता है ना, वैसी शेप का ये वेल्व होता है। ये सेमी ल्यूनर, ये बाइकस्पिड, ये ट्राइकस्पिड और ये एरोटिक। ठीक है, समझ आ गया आपको। क्लोजर ऑफ एरोटिक एंड पल्मोनरी वेल्व, जब भी साउंड आती है, जब वो बंद होते हैं तब वो साउंड होती है, वो डब की साउंड होती है। कौन सी साउंड होती है? डब की। तो टू टाइप, ये भी टू टाइप्स की होती है, A2 और P2। A2 होती है एरोटिक एरोटिक वेल्व वाली और P2 होती है पल्मोनरी वेल्व वाली। A2 साउंड जो होती है नॉर्मली लाउडर होती है, किससे? P2 से। और इनका इसका हाई प्रेशर कहाँ पर होता है? लेफ्ट अपर स्टर्नल बॉर्डर। ये स्टर्नम है ना बीच वाला हमारा, स्टर्नम बोन है, ये देखिए, ये इसकी होती है, मतलब ये लेफ्ट ऊपर अपर प्रेशर इसके ऊपर होता है। ये क्यों होता है, इसका क्या कारण है, इस इमेज में पता लग जाएगा आपको। ये देखिए, ये देखिए, जब हमारा ये पल्मोनरी वेल्व है और एरोटिक वेल्व, ये देखिए, ये एरोटिक वेल्व है, ये बंद होना क्यों जरूरी है? कि वापिस ब्लड हमारा वेंट्रिकल्स में ना आए। ठीक है जी, हमने पढ़ी थी कल, हमने डिजीज पढ़ी थी ना, स्टोनिस पढ़ी थी, जिसमें सही तरीके से वो ओपन नहीं कर पाता, इसलिए प्रॉब्लम हो जाती है। जब ये वेल्व बंद होते हैं तो हमारे S2 साउंड आती है। ये क्यों होता है? क्योंकि हमारा जो ब्लड है वेंट्रिकल्स में नहीं आना चाहिए, पीछे वापस बैक फ्लो नहीं करना चाहिए। ठीक है, समझ आ गया आपको। अब हम अगर बात करें तो S3 की बात करते हैं। तो थर्ड साउंड होती है, उसको बोलते हैं वेंट्रिकुलर गैलोप। ठीक है जी, S3 को बोलते हैं वेंट्रिकुलर गैलोप। ये S2 के जस्ट आफ्टर होती है, मतलब बाद में। S2 जो हमारी जो डब की साउंड है उसके जस्ट बाद में होती है, जब हमारा मिट्रल वेल्व ओपन होता है। ये मिट्रल वेल्व है हमारा, देखिए, ये मिट्रल वेल्व है हमारा। ये जब ओपन करेगा, जब ये ओपन होगा तब हमारी S3 की आवाज आएगी, S3 जो साउंड है। क्योंकि ये जो लेफ्ट आर्टरी में से ब्लड है नीचे तो जाएगा ना, ओपन करेगा तो नीचे जाएगा, इसलिए तब ये आवाज आती है। समझ आ गया आपको? ठीक है जी, समझ आ गया आपको। ये इमेज आप देख सकते हैं, ये नॉर्मल है और ये डायलेटेड लेफ्ट वेंट्रिकल। ये देखिए, ये नॉर्मल है, आवाज नहीं आएगी आपको। जब ये डायलेटेड हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल, तभी आपको आवाज आएगी। देखो ब्रॉड हो गया ना, ये देखिए, ये नॉर्मल शेप में अपनी। ठीक है, समझ आ गया। आप फोर्थ साउंड की बात करें, S4 की, बढ़ते हैं आगे। जो फोर्थ साउंड है उसको हम बोलते हैं एट्रियल गैलोप। बिकॉज, क्यों बोलते हैं इसको? और ये जो S1 होती है, S1 साउंड लब की साउंड होती है, उससे जस्ट पहले साउंड आती है। जब हमारे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ना, जब हमारे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं टू फोर्स ब्लड इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल, ये देखिए, ये एट्रिया एरोटिक वेल्व, ये फोर्स होंगे, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। समझ आ गया आपको? ठीक है जी, जब हमारे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होंगे टू फोर्स ब्लड इनटू लेफ्ट वेंट्रिकल, तब ये साउंड सामने आएगी S4 की। और ये साउंड होती है, ये एबनॉर्मल होती है। जो जो दो साउंड हमने लब डब की पढ़ी, 100% लोगों में शो करती है। जो थर्ड टाइप है वो 60% लोगों में सामने आती है। और ये जो है ये 20% जो S4 की। और ये कभी कभी डिजीज का कारण भी होती है, कि हमारा हार्ट आप बोल रहा है कि कोई आपको डिजीज है, तो ये सब तब वो साउंड निकालता है। ठीक है, समझ आ गया आपको। आज के लिए इतना ही। तो अगली वीडियो हम स्टार्ट करेंगे हमारा ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। जय हिंद, वंदे मातरम।